ये लॉक जो देख रहे हैं ये गोदरेज का एंट्रेंस लॉक है। इसे गोदरेज बनाता है मेन गेट के लिए। इसके साथ ही अटैचमेंट रहता है, आप देख सकते हैं। इसे मैं फिट करने वाला हूँ। इसे मैंने ऑनलाइन मंगवाया है। किस साइट से मंगवाया ये मैं नहीं बताऊँगा, लेकिन इस पे इस डेट को मैंने मंगवाया, देख लीजिए। ये 21/9/2019 तक आ गया है। लेकिन इसके अंदर मुझे ये लॉक जो है यूज़ किया हुआ मिला है। इसे पहले दूसरी जगह कहीं फिट किया गया था, उसके बाद ही मुझे मिला है। क्योंकि मैं दिखा देना चाहता हूँ कि कैसे यूज़ किया हुआ है। ये इसका की होल है, ये देखिए कटा हुआ है। 60 mm का रहता है लंबा, जबकि 45 mm है। 15 mm का काट दिया गया है। इसे किसी जगह पे यूज़ किया गया था, फिर नहीं फिट होने के कारण, कुछ गड़बड़ी के कारण इसे फिर से पैकिंग करके दूसरे कस्टमर को दे दिया गया। इसलिए ऑनलाइन मंगवाने से थोड़ा ही दिक्कत होती है। उसके साथ ही देखिए कि गोदरेज सामान ओरिजिनल है, ये ओरिजिनल है, ठीक है। लेकिन इसमें देखिए की है ना, इसके साथ देखिए कलर का जो बटन है एक में निकला हुआ है, देखिए। इसलिए इसे यूज़ कर लिया गया था पहले, इसलिए मैं इसे फिटिंग तो नहीं करूँगा। इसे मैं दोबारा से पैकिंग करके रिटर्न कर दूँगा। फिलहाल इसका ये इस टाइप का कंप्यूटर की है, इसके अंदर एंट्री होता है। लॉक बहुत ही मजबूत होता है और मेन गेट के लिए काफ़ी लाभदायक। ये देखिए इसके अंदर का एक रिंग है, ये की होल के ऊपर लगेगा, और एक बैक प्लेट है जो की होल में टाइट होता है। इसे मैं खोल के दिखाता हूँ आपको। और इसके अंदर एक स्क्रू का पूरा पैकेज रहता है। स्क्रू का पैकेज इसके अंदर नहीं दिया गया है, वो शायद काट कर लगाया गया है, इसलिए इसे नहीं मिला है। ये की होल के ऊपर लगेगा, और ये बैक प्लेट है जो की होल में ही अंदर से टाइट होगा। और ये हमारा लॉक का लॉक प्लेट है, जिसे डोर का फ्रेम में टाइट करेंगे। इसका पूरा का पूरा स्क्रू सेट ही नहीं मिला है इसके अंदर। देखिए पूरा दाग है, स्क्रैच किया हुआ है। इसे यूज़ कर लिया गया था, तो मैं इसे रिप्लेस करूँगा और नेक्स्ट टाइम मैं दोबारा इसे मंगवाऊँगा। इस प्रकार से देखिए की होल इसके अंदर जाने के बाद ही सही जगह पर नहीं आने से नहीं निकलता है। और ये रिंग है ना, ये इसके अंदर इस प्रकार से लगा कर सेट किया जाता है। और ये लॉक है, ये अंदर से आप इसे घुमाकर इस प्रकार से बंद कर सकते हैं। जब आप घर के अंदर हो तो इस प्रकार से ये 2 बार लॉक होता है। और इस डोर का माप मैं ले रहा हूँ, ये देखिए 45 mm का है। इसमें फिट नहीं हो पाएगा, 45 mm मोटा है डोर। और लॉक भी
नॉब का जो प्लेट है वो 45 mm का भी काट लिया गया है, इसलिए थोड़ा परेशानी होगी। लगभग 50-55 mm रहना चाहिए, 60 तक रहता है।